والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أمرني ربي بتسع خشية الله في السر والعلانية كلمة العدل في الغضب والرضا والقصد في الفقر والغنى أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم بھائی اور دوستو آپ ایک بڑے حساس شعبے سے تعلق رکھتے ہیں عدل کے ساتھ اور عدل کسی بھی معاشرے کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے ہماری معیشت تجارت زراعت پیسہ یہ ہمارے لیے ثانوی حیثیت رکھتے ہیں اور عدل ہمارے لیے ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے جس کی ہڈی ٹوٹ جائے ریڑھ کی وہ ناقابل علاج ہوتا ہے اس کو جتنا کھلایا جائے گا اتنا موت اس کے قریب ہوگی بیماریوں کا وہ گھر بنے گا اس کو تو بس اتنا دیا جائے کہ جس سے اس کا سانس چلتا رہے کیونکہ جسم کی حرکت ختم ہو اب اگر اس کو زیادہ کھلایا جائے گا تو چربی بن کے اس کے اندر کے سارے نظام کو خراب کرے گا تو ہماری آج کی جو سوچ ہے وہ اس طرف چلی گئی ہے کہ معیشت ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے میری عرض یہ ہے کہ عدل ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے ریڑھ کی ہڈی ہمیں متوازن رکھتی ہے سیدھا رکھتی ہے عدل کہتے ہیں توازن کو دونوں کلڑوں کو برابر کرنا اس کا نام ہے عدل تو میں نے وہاں وکلا کے خدمت میں یہ عرض کیا تھا کہ جب بھی کوئی چیز عدم توازن کا شکار ہوتی ہے وہ نہ چل سکتی ہے نہ کھڑا جس معاشرے سے عدل مٹ جاتا ہے وہ معاشرہ چاہے سونے کی بارش میں روک نہاتا ہو تو بھی ان میں کبھی چین سکون نہیں پنپ سکتا اور جس معاشرے میں عدل زندہ ہو گئے وہ روٹی کھا کر بھی چین کی زندگی گزارتے ہیں جب دوسری جنگ میں جنگ عظیم میں جرمنی نے زبردست اٹیک کیا انگلینڈ پر تو چرچل سے کہا گیا کہ آپ کو ڈاؤن فال آپ کو شکست نظر آ رہا تو ایک غیر مسلم کا سوال اس نے یہ نہیں پوچھا کہ ہمارے پاس جہاز کتنے ہیں ایٹم کتنے ہیں اس نے کہا کہ دیکھو ہماری عدالتوں کیا کر رہی ہیں ان کا عدالتوں میں انصاف ہو رہا ہے کافر ہمیں کوئی نہیں شکست دے سکتا جس ملک میں مظلوم شکست کھا چکا ہو اس ملک کو ایٹمی طاقت عزت نہیں دے سکتی اس ملک میں مظلوم کی سنوائی نہ ہو اور اس کی فریاد کو کوئی بھی عدالت کا دروازہ کھلوا نہ سکے گی ہو تو وہ ملک اللہ کی نظروں سے بھی گر جاتا ہے اور دنیا میں بھی ضرور خوار ہوتا ہے اور موت کے بعد کی ہلاکت تو اپنی جگہ پر یقینی ہے ایک عدل کا ترازو اللہ نے قیامت کے دن قائم کیا ہوا ہے وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لیوم القیامہ فلا تظلم نفس شیئا وان کان مثقال حبت من خردل اتینا بها وکفا بنا حاسبین ایک رائی کے دانے کے برابر ہو اگر کسی نے زیادتی کی ہوئی ہے یا اچھائی کی ہے تو اللہ وہ بھی قیامت کے دن یوں سامنے کر کے دکھائے تو چونکہ آپ ہر وقت عدل کے ساتھ چل رہے ہیں یہاں ظالم بھی آیا ہوتا ہے مظلوم بھی آیا ہوتا ہے ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں ظالم کے بھی پناہ مل جاتے ہیں اس کے بھی سفارشی ہوتے ہیں اس کے لیے بھی دلائل قائم کیے جاتے ہیں اس کے بھی چھوٹنے کے ہزار راستے ہیں اس لیے اللہ تعالیٰ دنیا کو فیصلے کی جگہ بنایا نہیں یہاں دونوں چیزیں چلیں گی کبھی ظالم خون کی ندیاں بہائے گا کھوپڑیوں کے مینار کھڑے کر دے گا اور کوئی اسے پوچھنے والا نہیں ہوگا سب سے زیادہ خون بہانے والا چنگیز خان گزرا ہے دنیا چنگیز اور ہلاکو پوتے اور دادے میں مل کر اور اس 40 سال کے اندر جتنا انسانوں کا خون بہایا گیا ہے شاید ہی شاید جنگ عظیم میں
जो दूर हुई है उनको दरमियान से निकाल दिया जाए। तो इतना खून कभी नहीं बहा जो उन बाप दादे और पोते ने बहाया, लेकिन वो सारे बड़ी कामयाबी से हुकूमत करके मर गए, उन पर कोई आंच भी ना आई, उन्होंने जिंदगी में शिकायत कभी नहीं देखा। जब उनके इकतदार का सूरज चमका है, चंगेज जब कन्फ्यूजन से चंगेज बना 40 साल की उम्र में, तो उसके बाद उसने शिकस्त नहीं देखी। 40 साल तक तो उसने जिल्लत की जिंदगी देखी है, लेकिन फिर उसकी तलवार कभी मुड़ी नहीं और शिकस्त का उसने मुंह नहीं देखा। जहाँ से गुजरा आग और धुएं की सिवा कुछ नजर न आया, खोपड़ियों के मीनार की सिवा कुछ नजर न आया। बामियान को पता करते हुए चौथाई का बेटा पकड़ हो गया, चंगेज खान के तीसरे नंबर का बेटा। बड़े बेटे का नाम था जूज, दूसरा था उगदाई, तीसरा था चौथाई और चौथा था तोलुई। तो यहाँ बामियान की फतह में चौथाई का बेटा पकड़ हो गया। तो जब ये शहर फतह हुआ तो चंगेज ने यह हुक्म दिया कि इस शहर पहले दस्तूर ये था कि नौजवान लड़के लड़की उनको अलग कर लिया जाता था गुलामी के लिए, बाकी सबको कतल कर देते, बूढ़े बच्चे उनको कतल कर दिया जाता था। लेकिन बामियान की फतह पर उसने ऐलान किया कि ना कोई इंसान छोड़ा जाए और ना कोई जानवर छोड़ा जाए, जानवर भी कतल कर दिए जाए तो बामियान में बच्चे बच्चियां बूढ़े जवान मर्द औरत के साथ कुत्ते और बिल्ली भी जबा कर दिए गए। लेकिन चंगेज को कुछ न कुछ नहीं कहा, तो क्या कोई नहीं आसमान पर भी ये सब देख रहा है, कोई नहीं हिसाब किताब लेने वाला, यानी जहां अगर सिर्फ किस नजर से देखा जाए तो फिर कोई दुनिया को बेमकसद को जिंदगी कोई जहां मजलूम की सुनवाई को जानी अपनी ताकत को सब कुछ कर जाता है और मजलूम की आह को सुनने वाला कौन। एक रात को उठ के नमाज पढ़ रहा है, एक रात को उठ के शराब पी रहा है, दोनों पर चेक एंड बैलेंस का हिसाब कौन, एक रिश्वत लेके घर भर लेता है, एक के पास पैसे कौन, एक हवालदार मिला सिपाही खड़े हुए मुंशीला लगाया तो कहने लगा कि मुझसे मेरा अफसर कहने लगा कि आप तेरा गुजारा कैसे होता, तनख्वाह तो बहुत थोड़ी है गुजारा कैसे होता, कहीं पहले नियत नहीं की थी गुजारा करने की, अब नियत कर ली है कि अल्लाह को जान देनी है अब गुजारा करना है। कहीं मुझे बजट बना के दिखा तो उतनी थोड़ी तनख्वाह में कर गुजरता कैसे, कहीं मेरा बजट ये है 2 साल हो गए मेरे घर में सालन नहीं पका, मैं चटनी से रोटी खाता हूँ अपने बच्चों के साथ, 5 बच्चे स्कूल पर चटनी से हम दोनों में भी और बच्चों रोटी खाते हैं, कभी कोई दाएं बाएं से लस्सी आ जाती तो हमारी ईद हो जाती है, लेकिन 2 साल से हमने घर में सालन नहीं पकाया। तो ये कैसी है कि अब अल्लाह के हुक्म को नहीं तोड़ना, तो गुजारे हो गए। जब ये तय कर लिया जाए कि नहीं नहीं मैंने लोगों के साथ चलना है तो फिर गुजारा नहीं होता। तो एक आदमी हलाल में पिस रहा है और उसके पास खाने के लिए रोटी कोई, रात को शराब जलाने के लिए तेल कोई, और एक आदमी दोनों हाथों से सिलेट रहा है और खाने के ढेर बाहर गिर रहे हैं, कोई तो पीछे है ताकतवर जात जो सारे इंतजाम को एक दिन फैसला करेगा, वन ताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, ऐ मुजरिमीन की जमात आज अलग हो जा। आप एक ऐसे शोबे से हैं जिसमें अगर आप सही चल गए तो बड़े बड़े तहज्जुद गुजार भी आपको नहीं पहुंच सकेंगे, बड़े बड़े इबादत गुजार भी आपको नहीं पहुंच सकेंगे। एक मजलूम अदालत में आ गया और जज समेत नीचे जितना अमला है सारा उसकी दाद रस्सी में लग गया और उसकी फरियाद को आगे पहुंचाने लग गया, तो इन सब का ये अमल हजारों नफल से बढ़कर इबादत है। और अगर मजलूम को नोचने के लिए अदालत भी शुरू हो गई तो भाइयो अल्लाह जल्दबाज नहीं है, वरना जमीन में धमाके हो जाते। लो याकुज़हुम बिमा कसबू लअज्जल लहुम अल-अज़ाब, अगर मैं तुम्हें पकड़ता तो तुमने एक दिन लाना छोड़ दो। इसलिए अल्लाह ने एक दिन फैसले का रखा है और सबसे पहले जो अदालत खुलेगी क़यामत में तो कातिल और मक़तूल का केस आएगा। यहाँ तो एक आदमी कत्ल करता है किसी को गवाह नहीं चलता, अब दो गवाह है ही नहीं तो उसको फांसी कैसे दी जाए, लिहाजा जज भी बेबस वकील भी बेबस कुछ भी नहीं हो सकता। तो एक दिन अब अल्लाह ने रखा है जब कातिल और मक़तूल सबसे पहले बुलाए जाएंगे, और मक़तूल चाहे गला घोंट कर मारा गया चाहे पेट में खंजर मारा गया चाहे गोली मारी गई, मक़तूल इस शक्ल में आएगा तो उसकी गर्दन कटी हुई होगी और उल्टे हाथ में ऐसे धरी होगी इस तरह और उसने से खून टपक रहा होगा और दूसरे हाथ से उसने कातिल का गिरेबान पकड़ा हुआ होगा
और वो अर्श के नीचे आकर तराजू के सामने खड़ा होकर अल्लाह से कहेगा अल्लाहुम्मा अल्हु बिना कतलनी, अल्लाह अब उससे पूछ के मुझे क्यों कत्ल किया था। तो इस कत्ल करने वाले के साथ जिस जिसने इसका साथ दिया, इसको बचाया, इसको बचने की राहें बताई, इसके लिए दलाल कायम किए, सबको जहन्नुम लपेट कर अपने अंदर ले जाएगी। और दो आदमी हैं जिनके लिए अल्लाह ताला ने कहा है अहले ईमान होने के बावजूद कि ये वो हैं जिनको अबदी जहन्नुम है, एक कातिल और एक सूदखोर। सूद खाने वाला बगैर तौबा के मर गया तो इसके लिए भी अबदी जहन्नुम है, एक कातिल जिसने मुसलमान को कत्ल किया ना हक, इसके भी अबदी जहन्नुम है। अब और आयात रिवायात ये बताती है कि जो ईमान पे मरे वो हमेशा जहन्नुम में नहीं रहता, वो निकल आता है। तो फिर इस अबदी का क्या मतलब है, तो उसके दो मतलब मुफस्सरीन ने बयान किए। एक तो ये कि ये सबसे लंबा अजाब भुगतेंगे, सबसे आखिर में जहन्नुम से निकलने वाले ये लोग होंगे, और सबसे शदीद अजाब भुगतेंगे, सबसे खौफनाक किस्म का अजाब इनके मुकद्दर में किया जाएगा। फिर आमदिन मुमद्दा इन्हें अलैहिम मुसदा, मुसदा का मैं आपको आज के माहौल में तर्जमा करके बताऊं। आप अपने घरों में देखते हैं प्रेशर कुकर लगाया जाता है, उसमें गोश्त डाला, पानी डाला, ऊपर से ढक्कन दिया, नीचे आग जलाई, ऊपर थोड़ा सा सुराख रखा स्टीम के निकलने के लिए, अगर ये स्टीम का सुराख बंद कर दिया जाए तो स्टीम प्रेशर कुकर को फाड़ के बाहर निकल जाए। तो मुसदा का मतलब ये है कि इनके नीचे ऊपर दाएं दाएं आग की मोटी तय जमा दी जाएगी, जिसके अंदर इन्हें उतार दिया जाएगा, फिर इसकी स्टीम बाहर नहीं निकलेगी, उसी में इनकी हड्डियां गल जाएंगी, गोश्त हड्डियों से उतर जाएगा, फिर गिर जाएगा, फिर उतर जाएगा, फिर गिर जाएगा, और यौम तुकल्लब वुजूहुहुम फिन नार, इनके चेहरे आग में जल रहे होंगे और कोई इनके सुनवाई करने वाला कोई नहीं होगा। तो अल्लाह ने एक दिन फैसले का रखा है कि जब सबसे पहले कातिल मक्तूल आए, जमीन दबाने वाला आ जाए, जमीन खाग हड़प कर गया, यहाँ राह भी उसको मिल गया, और आपकी तो अदालतों में अगली नस्ल तक वो चलते रहते हैं। अगली हमारा मदरसा है हमारे गांव में कोलंबा, हमारा कस्बा है और साथ मेरा छोटा अपना गांव, तो उसके साथ एक आदमी 16 एकड़ मेरे रुपए का नाम लगा था। जब मैं छोटा था वहां एक शाह साहब होते, एक आदमी उस पर केस कर, फिर मैं पढ़ा फारिग हुआ 1986 में कोलंबे वालों ने कहा मदरसा आप चलाए, ये तो उस पर तो केस ही केस। तो उस आदमी को बुला दे, तेरे चक्कर गया, ये तो एक औरत दे गए, तू क्यों करता है? काजी उधर एक और जमीन है, अगर ये आप मेरे हाथ में दस बदार हो गए तो वो भी मुझे मिल जाएगी, वो मिल जाएगी फिर मैं छोड़ दूंगा। 25 साल केस चलता रहा, झूठा 25 बरस, तो वो मतलब जमीन दबा गया किसी, एक बालिश्त दबा ली, सिर्फ एक बालिश्त, एक अमी मरला नहीं, एक बालिश्त। तो अल्लाह 5 जमीनों का तौक बनाकर उसके गले में डालेगा और कहेगा अब उठा इसको। तो किसी ने उसकी मदद कर दी, यूं कर लो मकान भी हजम, जमीन भी हजम, तो ये भी उसमें साथ शरीक, और ये जो जिम्मेदार है ये बच्चियों को हिस्सा नहीं देते, सिर्फ बेटों के नाम जायदाद लगवाते हैं, बेटियों को नहीं देते, ये भी वासिब है, ये भी जालिम है। तो ये हिंदू से रस्म आई है कि हिंदू अपनी बच्ची को हिस्सा नहीं देते, सिर्फ बच्चों को देते, क्योंकि हमारे अंदर जो छाप गहरी थी तो बेटियों को हमसे पता नहीं, ताजर बेटियों को नहीं देते, जिम्मेदार को नहीं देते। हमारे इलाके में सबसे पहले मेरे वालिद ने बेटियों को हिस्सा दिया, सारी हुल हुल हो गई, लगे सारे ने मगर मुसीबत पा के दूंगा, सारे ने छोड़ने सारे मगर उसने काम नहीं देते। तो ये एक बड़ा जबरदस्त आगे हिसाब का दिन आने वाला है मेरे भाइयों। आप बड़े अजीम शान काम में हैं, अगर आप अदालत में चल गए तो आप बड़े बड़े वली अल्लाह की कसम आपको नहीं पहुंच सकेंगे। मैं कोई घोषणा नहीं कर रहा, मेरा कोई केस तो नहीं आपके पास चल रहा, मैं सच कह रहा हूँ, बड़े बड़े औलिया कराम आपको नहीं पहुंच सकते। ये जो जज साहबान बैठे, ये जो रिजर्व साहबान बैठे, ये मजलूम के पीछे हो जाए, उसके फरियाद को पहुंची, तो वो मिलेगा जो रातों के नफल, दिन के रोजे, सालों के हज और उम्रों पे वो नहीं मिलता, जो एक सही फैसला लिखने पे मिल जाता है, एक मजलूम की मदद करने पे जो मिल जाता है, और हजारों फाहिश और हजारों गुनाह और हजारों बुराइयां
और हजारों ऐप पे वो पकड़ नहीं है जो जालिम का साथ देने पे पकड़ाती। हमारा मुल्क तो उसी दिन मिट गया था जिस दिन अदल मिट गया था, और किसी भी मुल्क की तबाही उसके अदल के मिट जाने पर होती है, और किसी भी मुल्क की जिंदगी उसके अदल के कायम होने पर होती है। तो गुजारिश ये थी आप भाइयों की खिदमत में कि हमने एक दिन अल्लाह की अदालत में खड़े होना है, जहां एक जर्रे के बराबर अमल भी, नीयत भी, कौल भी, फेल भी अल्लाह सामने कर देगा, छुप नहीं सकते। एक सहाबी आए, उनका जी मेरा बाप मेरे मुझसे पूछता नहीं और मेरे मेरे माल को खर्च कर देता है। आपने कहा अच्छा बुलाओ उसके बाप को बुलाओ। जब उनके बाप को पता चला कि मेरे बाप ने मेरी शिकायत की तो उनको सदमा हुआ, तो उन्होंने दिल दिल में कुछ शेर कहे, जबान से नहीं दिल ही दिल में। जब वो महफिल में आए तो जिब्रील आ गए, या रसूल अल्लाह ताला फरमा रहे इसे कोई वो शेर सुनाए जो उसकी जबान से निकले नहीं, उसके कानों ने सुने नहीं, पहले वो शेर सुनाए फिर उसका केस सुना जाए। आपने कहा वो शेर कौन सी है जो तेरी जबान से निकले नहीं, तेरे कानों ने सुने नहीं, अल्लाह ने सुन ली है। या रसूल अल्लाह आपका रब कितना ताकतवर है, और मैं गवाही देता हूँ आप सच्चे रसूल हैं। अल्लाह की कसम में ख्याल का मजमुआ था जो आया और गुजर गया, आपके रब ने उसको भी सुन लिया। तो जो रब इतना खबरदार हो वो आपकी हरकत से कैसे गाफिल हो सकता है, ये मेरी हरकत से कैसे गाफिल हो सकता है, जो दिल में आने वाले ख्याल गुजरते हुए ख्याल को भी पढ़ ले और उसको भी नोट करवा दे अपनी फाइलों में, तो कैसे उससे बच सकते हैं। अगर तो पाकिस्तान की अदालत तक का किस्सा हो या इन लोगों से मामला हो तो जो मर्जी करें, लेकिन अगर किसी और ताकतवर जात से मुकाबला होने वाला है तो फिर भाई वो संभल के चले, आप बहुत बड़ी जन्नत बना सकते हैं और अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, बहुत बड़ी दोजख बन सकती है। अब और तो करें, हुजूर ने फरमाया सात आदमी को अल्लाह अर्श के देना क़यामत के दिन अपने अर्श का साया देगा, जिस दिन अल्लाह के साये के सिवा कोई साया नहीं। ये सूरज इस वक्त हमसे 9,30,00,000 मील के फासले पर चमक रहा है, और एक सेकंड में जितनी ये आग फेंकता है दुनिया में 10,00,000 एटम बम एक वक्त अगर फाड़े जाएं, उससे जो हरारत पैदा होगी एक सेकंड में ये सूरज इतनी हरारत फेंकता है, इसके जो बाहर की सरफेस है उसका टेम्परेचर है 12,000 फ़ारेनहाइट, और जो जो अंदर चलते हैं वो बढ़ता जाता है यहाँ तक कि बिल्कुल अंदर जाकर 2,70,00,000 फ़ारेनहाइट इसका दर्जा हरारत। अगर ये 4.5 करोड़ मील के फासले पर आ जाए तो हमारी सारी जमीन बनाए हाफजाबाद की अदालतों जमीनों बागात के हवा में तहलील हो जाए, बुखारात बनकर उड़ जाएगी, पानी बुखारात बनकर उड़ जाता, हमारी सारी जमीन बनाए इंसानों के बुखारात बनकर उड़ जाए, ये इतनी ताकतवर आग है। ये सूरज उस दिन सर के ऊपर खड़ा था, फिर इसमें से हमारे पास कितनी रोशनी और कितनी आग आ रही है। इससे निकल 1944 में एक शोला निकला सूरज से इस तरह, फिर कमान बन के दूसरी सतह पे आ गई, एक कोस की शक्ल में वो खड़ा रहा, तो उसकी एनर्जी को जमीन पे बैठ के नापा गया कि इस शोले में कितनी एनर्जी है। तो जमीन की कैलकुलेशन ये थी कि अगर ये एक शोले की एनर्जी को दुनिया वाले कंट्रोल कर लें तो 10 करोड़ साल के लिए सारी दुनिया को बिजली काफी है। तो ये क्या आग का गोला है जो अल्लाह ने सर पे खड़ा किया, इसमें से जो हरारत इस वक्त हाफजाबाद में आ रही है या जून में आती है, वो अगर हम सूरज की आग के 20 करोड़ हिस्से कर दें, 20 करोड़ तो 19,99,999,999 हिस्सों को अल्लाह हवा में जला देता है, सिर्फ एक हिस्सा जमीन पे आता है जिस पर ये एसी चल पड़ते हैं और कूलर चल पड़ते और बर्फ के कारखाने चल पड़ते और कुर्ते मल मल के आ जाते हैं और हवाओं के पीछे इंसान मरी भागते हैं। एक हिस्सा 20 करोड़ में से इस दिन ये सूरज एक मील के फासले पर खड़ा होगा, एक मील सिर्फ एक मील, तो इसकी हरारत कैसी होगी, जमीन मैदान जिसम पे कुर्ता भी कोई नहीं, पाँव में जूता कोई नहीं। एक दफा हम अभी हरम शरीफ बन रहा था तो हम पहुंचे जल्दी है नमाज में शिरकत के लिए, तो हम बाहरी नमाज की मेजबान पे खड़े हो गए। आप यकीन माने 4 रकात पढ़नी थी, मेरे पाँव में छाले पड़ गए, मैं खड़ा नहीं हो, कभी यूं पाँव करो, कभी यूं करो, कभी यूं, कभी यूं, इसके बावजूद मेरे पाँव में छाले पड़ गए। 4 रकात
छह मिनट की बात थी, छह मिनट मेरा पांव मदीना मुनव्वरा की गर्मी में सह सका और उसमें छाले पड़ गए। तो ये सूरज एक मील के फासले पर टेम्परेचर 2,70,00,000 फारेनहाइट अब तहलील हो नहीं सकते क्योंकि मौत खत्म हो चुकी है, लगा जिसमें इसको सहना है और यूं फंस के इंसान अल्लाह तला खड़े करे, ऐसे फंसा के खड़े करे और ऐसे हिल नहीं सकेंगे। उस दिन 7 किस्म के लोगों को कहा जाएगा मेरे अर्श के साए में आ जाओ, मेरे अर्श के साए में आ जाओ। तो सबसे पहला जो नंबर मिला है वो किसी वली को नहीं मिला, किसी अफजान को नहीं मिला, वो मिला है आदिल काजी को, आदिल हुक्मरान को, अल इमाम अल आदिल, आदिल हाकिम, आदिल काजी। बुलाओ ये आप जितनी लोग रहे ना आप सब उनके साथ चले जाएंगे अगर आप अदल लेके लोगों को दे रहे हैं, लेकिन अगर जुल्म के साथ में मर रहे हैं तो अल्लाह की कसम जालिम ना दुनिया में पनपता है ना आखरत में पनपता है। कोई आंखें खोल के देखो तो सही किसी जालिम की जिंदगी बनी हो, अल्लाह उनकी मुस्लिम खत्म करके रख देता है। और मुमकिन है यहाँ ढील दे दे, मैंने चंगेज खान का किस्सा सुनाया, ढील दे दी लेकिन क्या आगे छोड़ देगा वो, आगे उसकी पकड़ को ही मजलूम जब हाय करता अल्लाह का अर्श हिल जाता है, उसकी आह अल्लाह के अर्श को हिला देती है। फिर अजल से मुताल्लिक हैं, अजल को जिंदा करें। अली रजी अल्लाह तआला ने बाजार में देखा जिरा फरोख्त हो रही, अपनी जिरा यहूदी फरोख्त कर रहा, खुद अमीरुल मोमिनीन तो उन्होंने पकड़ लिया कि ये जिरा मेरी है, और ये आपकी कहें मेरी मेरी है। गली चले अदालत में, अमीरुल मोमिनीन को कहा जाए अदालत में चलो, चलो अदालत में। आगे अदालत में काजी शुरै है, क्या उम्र थी काजी साहब की, 17 वर्ष, 17 वर्ष का काजी, इस्लाम में सबसे कम उम्र काजी शुरै, अगर तभी कोई तालीम रास्ता उन्हीं से सीखे। अदालत में के साथ वो यहूदी कहा जी मेरी है, अली ने कहा जी मेरी, तो काजी ने कहा जी आप गवाह पेश कर, आपका। तो उन्होंने 2 गवाह बुलाए, एक हजरत हसन और एक कंदर अपने गुलाम रज़ियल्लाहु अन्हु सलाम। तो काजी साहब ने फैसला किया कि आपकी गवाही अधूरी है, क्योंकि शरीयत में यह है कि अगर बेटा बाप के हक में गवाही दे तो वो कबूल नहीं, चाहे हक ही क्यों ना हो। मुमकिन है कि बाप होने की वजह से हिमायत कर जाए, तो इसलिए शरीयत ने कानून बनाया है कि बेटा अगर बाप के हक में गवाही दे तो मर्दूद, बाप के खिलाफ गवाही दे तो कबूल। एहतियात इतनी की है शरीयत में। तो मेरे मोमिनीन आपकी गवाही मुकम्मल नहीं, कंबर की कबूल है, हसन की कबूल नहीं। तो हर चले कहेंगे तू उसकी गवाही रद्द करता है जो उसको अल्लाह का नबी कहता है जन्नत के नौजवानों के सरदार, खाली आप ही के कौल के मुताबिक रद्द करता हूँ, आप ही ने सिखाया है कि बेटा बाप के हक में गवाही दे तो कबूल नहीं। अच्छा भाई जा ले जा पूरी है। तो उसने कहा अशहद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहद अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, इतना बड़ा अदल सिवाय सच्चे दीन के कोई नहीं सिखा सकता। कहा जी आपकी मैंने चुराई है। अच्छा जब तुम मान गए तो जा जिरा भी तेरी, 400 दिरहम भी तुझे देता हूँ, घोड़ा भी तुझे देता हूँ। फिर ये यहूदी सिफीन की लड़ाई में हसनी की तरफ से लड़ता हुआ शहीद हुआ, कहा चोरी ने एक अदल के फैसले ने कहा पहुंचा दिया। और अगर काजी भी कहता मेरे मोमिनीन बड़े झूठ बोलते तो तेरी अजीज मरो बेचारे में, यहाँ तो सारा कुछ जालिम के साथ हो जाए, जो ताकतवर है पुलिस भी उसके साथ, अदालत भी उसके साथ, वकील भी उसके साथ, जो मजलूम है उसको कोई सुनवाई कोई नहीं। किसी अल्लाह ने एक दिन रखा है तो वम ताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, आज भाई अलग हो जाओ, आज अलग हो जाओ, आज अल्लाह खुद अदालत में आएगा, बजा रब्बुक वल मलक सफ्फन सफ्फा, अल्लाह खुद अपनी जात के साथ तशरीफ लाएगा, कोई तर्जुमान नहीं होगा, नहीं सदन में हुआ बिल्ली हुआ तर्जुमान, दरमियान में कोई तर्जुमान नहीं, बराह रास्त अल्लाह खुद पूछेगा आतई तो का वफल तो का अनाम तो अले अरिनी माजा कदम का, मैंने तुझे जिंदगी दी, रिस्क दिया, इज्जत दी, आज क्या करके आया बताओ मुझे। बायजूद यलदरम, यलदरम तो उसका लकब पड़ गया, यलदरम बिजली की कड़क को कहते हैं, सुल्तान मुराद का बेटा जिसने सारे यूरोप में फंड का मचा दिया, फिर तिमूर के हाथों शिकस्त खाई, लेकिन अपनी ताकत और कुवत में वो यलदरम कहलाने लगा।
तो वो यूरोप की फुटवाहट में ऑस्ट्रिया के बादशाह की बेटी उसके हरम में आई, तो उसने उसको शराब पे लगा दिया, तो शराब पीने लग गया। तो एक मुकदमे में ये गवाह बन के आया, अपने ही मुल्क के काजी, अपने ही मुल्क की अदालत, और यल दरम हजारों इंसानों को खड़ा करके गर्दने पकड़ाता जाता था और देखता रहता, ऐसा जागर आदमी। तो ये गवाह बन के आया एक मुकदमे में, तो जो ये उठा अदालत में गवाही दी, तो काजी ने कहा इसको मेरी अदालत से निकाल दिया जाए, फासिक है, शराबी की गवाही मर्दूद है, चू नहीं कर सका, चू यल दरम चू नहीं कर सका, चुप करके बाहर निकल गया। जिस दीन ने इतना बड़ा इंसाफ दिया हो, उस दीन के मानने वाले मजलूम की फरियाद को न पहुंची, कितने बड़े दुख दर्द की बात है। अंदलुस में जब मुसलमान बनू उमैया हुक्मरान, एक नौजवान ने दरवाजा काजी का खटखटाया, उतने तो दरवाजा पर दस्तक हुई, थे वो पुरतोबा के काज, एक ईसाई खड़ा था, कहा हुजूर मुझे पनाह चाहिए, मेरे पीछे लोग हैं, उदखुल इन्नका आमिन, आ जाओ तुम्हें पनाह है। थोड़ी देर हुई, दरवाजे पर दस्तक हुई, फिर दरवाजा खोला तो जवान बेटे की लाश लोग उठाए हुए अंदर ले आए। क्या हुआ? काजी, एक ईसाई नौजवान ने उसको कत्ल कर दिया है और वो कहीं भाग गया, हम उसकी तलाश में, क्या रंग रूप है? कहा जी ये, अच्छा ठीक, तलाश करो, इसकी तजहीद और तकफीन का इंतजाम करो। उसके सारे इंतजाम से फारिग होकर दफन करके कुछ रात बीत गई, तो जहां उसको सुलाया था दस्तक दी, तो उसने उठ के दरवाजा खोला, बेटा पता दिया तुमने किसके घर में पना लिया? कहा जी नहीं, जिस घर के चराग को तूने गुल किया है उसी के घर में तूने पनाह ली है, लेकिन मैं तुम्हें मुंह से अंग कबूल बोल चुका हूँ, अब मेरा कानून तुझ पे नहीं चलेगा, ये पैसे हैं, ये खाना है, निकल जाओ यहाँ से, अगर तुम पकड़े जाओ तो मैं जिम्मेदार नहीं, मैं तुम्हें आजाद करता हूँ। ये लोग जब क़यामत के दिन आएंगे अल्लाह की बारगाह में, तुम्हें कहीं सर छुपाने की जगह भी नजर आएगी। और वहां मैंने दारों में सुनाया था वाक्य, मिंजर बनू उमैया का हुक्मरान, उसके बेटे ने यहूदी को कत्ल कर दिया, तो वो रसा को पैसे देते थे, खून माफ करा लिया और शरण फैसला सही हो गया। जब मिंजर को पता चला तो उसने दोबारा अदालत बुलवाई और सारे ऐसे रायों को भी कथा किया और अपने खानदान को भी, यहूद को भी, फिर उसने खुद खुतबा दिया कि मैं अपने मरने के बाद ये तरीका जारी नहीं करना चाहता के बादशाहों की औलाद हुकूमत के और इख्तदार के गुरूर में अपनी रया को कत्ल करें और फिर माल के जोर पर अपने खून माफ करवाएं, आइंदा जितनी बादशाहों की नस्ल रया कत्ल करें वो मेरे खाते में डाली जाएं, मैं इस फैसले को बतौर सुप्रीम कोर्ट के काजी के इस फैसले को मैं खत्म करता हूं और मैं इसके कत्ल का फैसला साझा करता हूं और मैं खुद ये फरीजा अदा करूंगा और वक्त उतर आया और कहा मेरा बच्चा मुझे पता है कि हम भी तेरे बगैर नहीं जी सकेंगे, लेकिन मैं तुझे अल्लाह के हुक्म पर कुर्बान करूंगा, और अपने हाथों से उसकी गर्दन उड़ा दी। जिस धरती पर जालिम को पनाह देने के लिए अस्बाब तलाश किए जा रहे हैं, वो धरती खड़ी क्यों है पता नहीं क्या वजह, वहाँ सूरज पता नहीं क्यों चमकता है, वहाँ हवा पता नहीं क्यों चलती है, वहाँ फूल पता नहीं क्यों खिलते हैं। तो अगर मेरे भाई और मर के अल्लाह की अदालत में जाना है तो संभल के चले, आप बड़े हसास शोबे से ताल्लुक रखते हैं, अगर कोई हिसाब किताब को नहीं ठीक है, जो मर्जी करे, अल्लाह कुल कुल यामल वाला शाकिलती रब्बकुम आलम बिमन हुवा अहदा सबीला, चलते रहो, हम भी देख रहे हैं कि कौन सही रास्ते पर है कौन गलत रास्ते पर है, एक दिन हम खुद आके फैसला कर दें। तो आपकी खिदमत में गुजारिश है कि अल्लाह से मांगो, तो वो शैतान आता है, तनख्वाहें हमारी थोड़ी हैं, गुजारे हमारे होते नहीं, लोगों से ना लें तो हम क्या करें, ये उस वक्त शैतान कानून में डालता है। तो पहली बात तो ये है कि अल्लाह जो रिस्क का कलम चला चुका है वो देगा, उसके जिम्मे है पहुंचाना। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक आदमी को घोड़ा पकड़ा, कह रहा पकड़ो मैं सारे को कहता हूँ, जरूरत के लिए गए, उसने पीछे से लगाम उतारी और भाग गया।
जब वापस आए तो लगाम ले गया था घोड़ा खड़ा, तो फरमाने लगे जल्दबाज निकला, हलाल को हराम कर गया। मैं तो पहली चार दिरहम देने की नीयत कर चुका था कि इसको घोड़े पकड़ाई के चार दिरहम दूंगा, ये जो मेरी लगाम उतार के गया ये बाजार में चार दिरहम की बिकेगी, बस जल्दी कर गया और अपने हलाल को हराम कर गया। अल्लाह किसी का हराम नहीं लिखता, क्या करेंगे, हमारे मुकद्दर में यूं लिखा है, ये नहीं हो सकता। अल्लाह कहे शराब ना पियो फिर शराब मुकद्दर कर दे, अल्लाह कहे जुल्म ना करो फिर जुल्म मुकद्दर कर दे, अल्लाह कहे जिना ना करो फिर जिना मुकद्दर कर दे, शराब ना पियो फिर शराब मुकद्दर करे, तो अल्लाह पे इल्जाम है। पाक है अल्लाह मेरा इन सारे आयत से, किसी का हलाल हराम नहीं लिखता, सबकी हलाल लिखता है ज्यादा या कम। इम्तिहान की जगह है, गरीब के सब्र का इम्तिहान है, मालदार के शुक्र का इम्तिहान है। आप तो हदीस सुनो, अल्लाह क़यामत के दिन कहेगा फरिश्ते जाओ उन लोगों का हिसाब लेते हो, वो जाएंगे हिसाब लेने, आगे कहेंगे हमें क्या दिया था जिसका हिसाब लेने आ गए हो, मुझे नहीं कहेंगे क्या दिया था जिसका हिसाब लेने आ गए हो, तो फरिश्ते बड़े हैरान होने की ये क्या कह रहे हैं, पीछे हट कर कहेंगे अल्लाह वो तो यूं कह रहे हैं, अच्छा अच्छा बुलाओ बुलाओ मेरे महबूब है मेरे करीब करो, कही अल्लाह तेरे महबूब कौन, कही यही यही मेरे महबूब है मेरे करीब करो, तो सारे करीब हो जाए, तो कहेंगे हाँ भाई क्या बात कही तुमने, कही अल्लाह हिसाब लेने आए थे, हमने कहा दिया क्या था जिसका हिसाब लेता है, माल तो औरों के पास था, हमारे पास तो सबर के सिवा कुछ भी ना था। तो उसके जवाब में अल्लाह ताला फरमाएंगे अमा इन्नी लम अज़अनकुम अद्दुनिया लिहवा मिन बिकुम अलैया, मेरे बंदो मैंने तुम्हें दुनिया में तंग रखा इसलिए नहीं कि तुम मेरी नजरों में छोटे थे, बल्ले अजमा लकुम मिन करामती हाज़ल यौम, मैं तुम्हें आज बहुत बड़ी इज्जत देना चाहता था इसलिए मैंने तुम्हें दुनिया में तंगी में रखा, जाओ तुम्हारा कोई हिसाब किताब नहीं, जिस जन्नत पे हाथ रखोगे वही तुम्हारी कर दूंगा। तो गरीब के सब्र का इम्तिहान है, इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेशकश हुई फिर भी आपने रद्द कर दिया। सफा पे खड़े थे जिब्रील भी साथ खड़े थे, आप कहने के जिब्रील वल्लज़ी नफ्सी बियदिही मा अम्साल आले मुहम्मदिन कफ्फतुन मिन शईर, ऐ जिब्रील जात की कसम जो मेरी जान का मालिक है, आले मोहम्मद के घर में एक मुट्ठी जौ भी कोई नहीं, तो एकदम आसमान पे धमाका हुआ। धमाका पता क्या हुआ, अल्लाह को पसंद नहीं है कि जिब्रील को तुम अपना हाल बताए, तो आपने पूछा ये धमाका क्या हुआ है, तो अल्लाह ने एक फरिश्ता दरवाजा खोला जो कभी नहीं खुला, एक फरिश्ता आ रहा जो कभी नहीं आया, तो इसराफील आए, इसराफील पहली दफा जमीन पे उतरे इसराफील, और उनके हाथ में सूर है हर वक्त, उनके हाथ में बड़ा थाल था जैसे रेशमी रुमाल से ढका हुआ, तो ने आकर कहा या रसूलल्लाह इन रब्बका समिया कलाम, आपके रब ने आपकी बात सुन ली है, बासनी इलैक बिमफातीह खज़ाइनिल अर्ज, और ये जहान के खजानों की कुंजियों और चाबियां देके आपकी खिदमत में रवाना किया है, ताकि पूछ लो अगर चाहता हो तो उसैर मा का जिदाल तिहामत ज़हबन व खुद्दतन व ज़ुमुर्रदन व याकूतन, अगर वो चाहे तो मैं सारे अरब के पहाड़ सोना चांदी ज़ुमुर्रद और याकूत बनाकर इसके साथ चला दूंगा, खड़े भी रहेंगे चलेंगे साथ जिधर जाएंगे साथ चलेंगे, खुद भी इस्तेमाल करें औरों को भी, तब आपको साथ फरमाए अब्दन रसूला और मलिकन रसूला, आपको बादशाही चाहिए गुलामी चाहिए, तो आपने जिब्रील को यूं देखा तो उसने इशारा किया नीचे झुक जाए, गुलामी कबल अब्दन रसूला, कहीं नहीं मुझे गुलामी चाहिए बादशाही नहीं चाहिए, रद्द कर दिया। किसने रद्द किया है, तो पता है तो सारी उम्मत तो मालदार नहीं होगी, अक्सर तो गरीब होंगे सफेद पोश होंगे, तसल्ली कहाँ से मिलेगी, तसल्ली कहाँ से आएगी, इसलिए आपने कहा जब तुम्हें गम आए मेरे गम याद करना तो मैं तुम्हारे गम हल्के हो जाएंगे, मेरे दुख याद करना तुम्हारे दुख हल्के हो जाएंगे, अपनी जात से आपने मेयार जिंदगी वो रखा जो आप में से कोई कर नहीं सकता, बड़े से बड़ा फकीर नहीं कर सकता, ये हमारी झुकने वाले नहीं कर सकते, दो दो महीने गुजर गए चूल्हा न जले कोई है करने के लिए, हर फातिमा बीमार हो गई तो उनका हाल पूछने गए, तो एक सहाबी भी साथ थे,
दरवाजे पर कहने लगे, बेटा अंदर आ जाऊं, मेरे साथ इमरान भी है, अरब सरदार। उस फातिमा ने अंदर से अर्ज किया, रसूलल्लाह मेरे घर में तो कोई चादर नहीं, पर्दा कर सके। चादर, कितनी बड़ी चादर चाहिए पर्दा करने के लिए? मेरे घर में तो कोई चादर नहीं, मैं पर्दा कर सकूं। तो आपने अपने कंधे से चादर उतार कर कहा, ये लो इससे पर्दा कर। बाप की चादर से खातून जन्नत अपने ऊपर चादर ओढ़ ली, अंदर आए तो बेटा क्या हाल है? तो सबर ना हो सका, आंसू ढलक गए। या रसूल अल्लाह, भूख तो पहले थी, अब बीमारी भी आ गई है, और दोनों के लिए कोई असबाब मौजूद नहीं, ना रोटी के लिए ना दवा के लिए। तो कितना बार क्या शख्स ये खड़ा हुआ है जो एक इशारा करे तो सब कुछ हो जाए। तो ऐसे फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा को ऐसे गले से लगा लिया और खुद भी रोने लगे। फिर कहा, हज़नी अलैह, अपने गम को हल्का कर मेरी बच्ची। वल्लज़ी बाक़ा अबाकि बिलहक मा ज़ुक्तु मिन सलासति अय्यामिन ज़वाक़ा। उस ज़ात की कसम जिसने तेरे बाप को नबी बरहक बनाया है, तीन दिन गुजर चुके हैं, मैंने एक लुकमा नहीं खाया, एक लुकमा तीन दिन। अगली सुन, अरब अलैय रब्बी लियला बतहा मक्का वहा, अगर मैं चाहता तो मक्के के पहाड़ मेरे लिए सोने बन जाते। मैंने खुद इनकार कर दिया, मुझे नहीं चाहिए। फहादुकी शरफन इन तकूनी सैयदता निसाए अहले जन्ना, ए मेरी बेटी तुझे खुशखबरी हो, तू जन्नत की औरतों की सरदार है। ऐसी नहीं मिली ये सरदारी, मुफ्त में नहीं मिली है, और तुझे खुशखबरी हो, अल्लाह ने तुझे जन्नत की औरतों का सरदार बना दिया। तो मेरे भाइयों, अपने नबी की जिंदगी को सामने रखो, इससे ज्यादा फकर किसी घर में नहीं आएगा, इससे बड़ा मुकद्दस घर कोई नहीं, और इससे बड़ा फकर और कहीं कोई देख नहीं सकता। तो ये मेयार आपने जानबूझ के रखा ताकि उम्मत के गरीबों को तसल्ली रहे। हमारा नबी ऐसी गुजार गया तो हम पर क्या, और हम पर वो हाल आ नहीं सकता। नमाज ना छोड़े, झूठ बोलना छोड़ दें, नमाज का नागा ना हो, जबान से सच के सिवा कुछ ना निकले। एक हदीस में आता है, मुसलमान सब कुछ कर सकता है, झूठ नहीं बोल सकता। और जब जरूरत पड़े नमाज पढ़, जब जरूरत पड़े नमाज पढ़। अल्लाह ताला के नबी की बारगाह में शख्स है, या रसूलल्लाह रिस्क की तंगी है, कोई नुस्खा बताएं। साहब ने फरमाया, बावजूद रहो रिस्क बढ़ जाए, सदका करो रिस्क बढ़ जाए, माँ बाप की खिदमत करो रिस्क बढ़ जाए, गरीब की दुआ लो रिस्क बढ़ जाए, अपनी हाजत को छुपाओ किसी को ना बताओ सिवाय अल्लाह ताला के, रिस्क बढ़ जाए। तो अल्लाह ने हमें नमाज अता फरमाई, हमारे लिए तो मसला ही आसान है। जब तंगी पेश आए सबको नमाज में लगा दो, सुबह सब पढ़ो। चार दिन गुजर गए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खाने को कुछ नहीं, चार दिन गुजर गए। तो चौथा दिन बड़ा मुश्किल हो जाता था, जब तीन दिन तो आदत होगी, चौथा दिन मुश्किल हो जाता। कहने लगे, अच्छा चलते हैं अल्लाह से मांगते हैं। तीन दिन तो इसके लिए दुआ नहीं हुई, जब चौथा दिन आया फिर अच्छा चलते हैं अल्लाह से मांगते हैं। तो किसी को भी इशारा कर देते तो लोग लाके ढेर कर देते, जाके मस्जिद में खड़े हो गए, नफलों की नीयत बांध, दो नफल एक जगह पढ़े फिर जगह तब्दील कर लें, फिर नफल दो नफल पढ़े फिर जगह तब्दील कर लें, पढ़ते जा पढ़ते जा पढ़ते जा। इतने में हजरत उस्मान आए पीछे, हजरत आयशा से पूछा, कहाँ है अल्लाह के रसूल? तो आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा कि मा ताइमा आला रसूलिल्लाह मिन अरबात अय्याम, चार दिन गुजर चुके थे आले रसूल के घर में फाका था, नमाज पढ़ने गए। हज़रत उस्मान रोने लगे, कहा मुझे क्यों ना याद फरमाया, अब्दुर्रहमान को क्यों ना याद फरमाया, कैस इब्न साद को क्यों ना याद फरमाया। और फिर भागे हुए गए और ऊंट भर के सामान का लाए, उतारा रखा, फिर दोबारा भागे हुए गए कि तो पकाने में देर लगेगी, घर में जो पका हुआ था वो उठा के लाए, रोटी और गोश्त जो भी पका था वो उठा के रखे और वापस। जब आप नमाज पढ़ के आए तो आपने फरमाया, भाई ये क्या हुआ? तो हज़रत की आप जो गए थे तो अल्लाह ताला आपको कालिया से नहीं लौटा सकते थे, ये सब कुछ उस्मान लेकर आए हैं। तो आपने ऐसे हाथ उठाया, कहे अल्लाह मैं उस्मान से राजी हूँ, तू भी इससे राजी हो जा, अल्लाह मैं उस्मान से राजी हूँ, तू भी इससे राजी हो जा, अल्लाह मैं उस्मान से राजी हूँ, तू भी इससे राजी हो जा। तीन मरतबा ये दुआ दी।
तो आप नमाज में नागा ना करें, मजलूम को अदल मुहैया करने हैं, सारे मुस्तैद हो जाएं, जरूरत पड़ने पर नफल पढ़ के अल्लाह से मांगे, अल्लाह की कसम गैर से रिस्क आएगा, गैर से बावजूद नहीं, गैर से रिस्क आएगा। और अगर कोई जरूरत नहीं पूरी हुई और टूट गई और अटक गई, नहीं पूरी हुई, तो अल्लाह जब क़यामत के दिन इसका बदला देगा तो हर इंसान तमन्ना करेगा काश मेरी कोई भी पूरी ना होती। और ये यकीन करें कि उसका पूरा ना होना ही मेरे लिए बेहतर है। आपके सामने आपका बच्चा रो रहा होता है, मैंने स्कूल नहीं जाना, फिर भी आप थप्पड़ मार के स्कूल भेजते हैं, उसकी ख्वाहिश को आप तोड़ देते हैं, सारी जिद के बावजूद टांगों से पकड़, कान से पकड़, रक्षा में बैठा, टांगे में बैठा, साइकिल पे बैठा, गाड़ी में बैठा, रोते रोते तो स्कूल फेंक के आते हैं, जैसा मेरी ख्वाहिश पूरी नहीं की, मेरे माँ बाप बड़े जालिम हैं, हालांकि जालिमों में बड़े मेहरबान हैं। तो अल्लाह तो माँ से ज्यादा शफीक है। इसलिए गुजारिश ये है कि एक तो हम अल्लाह की बारगाह में जो आज तक हुआ उस पर तौबा करें। अब लोगों के हुकूक से वाबस्ता है, किसी का हक जिम्मे रह गया तो नमाज भी नहीं छुड़वा सकें, नमाजों में नागा है तौबा करें, आज से नमाज शुरू करें। किसी का हक जिम्मे रह गया है अल्लाह की बारगाह में तौबा करें, माफी मांगे, अल्लाह माफ करने वाला है, जिसका हक है उससे भी माफी मांग ले तो बिल्कुल बराबर हो गए। लेकिन अगर वो माफ नहीं करता तो अच्छा भी इंशाल्लाह अदा करें, नहीं अदा हुआ तो अल्लाह अपनी तरफ से अदा कर देगा क़यामत के दिन, अदा हो गया तो ठीक है, नहीं हो तो अल्लाह अपनी तरफ से कर देगा। लेकिन तौबा जरूर करें, और अल्लाह ताला सबसे ज्यादा खुश अपने बंदे से होता है जब वो तौबा करता है। उस पर तो अल्लाह शिर्क भी माफ कर देता है। 99 आदमियों का कातिल, 99 आदमी, बुखारी शरीफ की रिवायत, उसने सोचा यार तौबा करो, फिर किसी अनपढ़ से पूछ लिया, क्यों भाई मेरी तौबा हो सकती, तौबा तौबा तेरी तौबा, 99 बंदे तू खा गए तेरी किसे तौबा, मतलब 100 तो पूरे करा उसने, उसका भी सर उड़ा, 100 हो गए। फिर उसको ख्याल आया तौबा करूं, तो किसी आलम से पूछा है, अरे मेरी तौबा हो सकती, मैंने 100 कत्ल किए, कब बैठा, अल्लाह ताला की रहमत बड़ी वसी है, इधर तू तौबा करेगा इधर उनसे माफी हो जाएगी, लेकिन एक शर्त है कि तौबा पक्की हो। और तेरी बस्ती का माहौल खराब है, हाफिजाबाद का माहौल बदलना पड़ेगा, तबलीग वाले कहते ना चिल्ला लगाओ चिल्ला लगाओ, उसमें ये हुक्म पोशीदा है कि जिस माहौल में ईमान बिगड़ा उसमें तौबा कच्ची हो जाती, पक्की नहीं होती। माहौल बदलो, तो ये बस्ती छोड़ दो, फला बस्ती चला जा, वहां जाके इंतजाम कर, तौबा भी पक्की हो। कहा जी मेरा घर छूटे कोई बात नहीं, मेरी बख्शिश हो जाता, जाओ बस्ती छोड़ो और चल पड़ो। रास्ते में मौत ने आन दबोचा, तो जब जिसम ढीला होना शुरू हुआ तो उसने अपनी रफ्तार को तेज किया, तो जब गिरा, जब वो गिरा है तो यूं लपक के गिरा, इस तरह उस बस्ती की तरफ ऐसे डाइव लगाता हुआ गिरा है, तो उसकी उंगलियां जमीन में ऐसे गड़ चुकी थी, इस तरह आगे घसटने की कोशिश, उस तरह वो पड़ा। अल्लाह ने दोनों फरिश्ते भेज दिए, हमें जो कहानी सुनानी थी तो अल्लाह ने दोनों फरिश्ते भेजे, जन्नत के भी दोजख के, दोनों दावेदार बन गए, कहे हमारा आदमी, हमारा आदमी। जन्नत वाले कहें तौबा कर चुका है हमारा आदमी, दोजख वाले कहें तौबा कहां कर, बस्ती में जाना था तब जाके तौबा पूरी होनी थी, हमारा आदमी। तो अल्लाह ने तीसरा फरिश्ता भेजा, जाओ भाई इनका फैसला करो, क्या तब फैसला नापो, इधर भी इधर भी, अगर उस बस्ती के करीब तो जन्नती और अपने घर के करीब तो जहन्नमी। जब फैसला नापने लगे तो हकीकत में इधर करीब था इधर दूर था, तो अल्लाह ने इधर की जमीन को कहा सुखड़ जा और इधर की जमीन को कहा फैल जा, जमीन भी मखलूक अल्लाह के गुलाम, ये फैल गई वो सुकड़ गई, जब नापा गया तो ये घट गया ये डर गया, अल्लाह ने कहा जन्नत में डाल, मैं जानू और मकतूल जाने जन्नत में डाल। तो तौबा को इतने बड़ा जालिमों को भी माफ करवाने के रास्ते मुहैया किए हुए है, लेकिन हम तौबा तो करें। एक तो भाई आप तौबा करें, आपके साथ वाबस्ता है हुकूक, वाबस्ता है हुकूक। इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह 17 बरस चीफ जस्टिस रहे, 17 बरस, जब इंतकाल का वक्त आया तो रोने लगे, कहने लगे किसी फैसले पर पश्चिमान नहीं हूँ, जब भी किया है हक किया है, सिर्फ एक केस में डर रहा हूँ कहीं पकड़ना हो जाए। उसमें मुद्दा ले हारून रशीद था, मुद्दा ही रियाया था, काजी को हुक्म ये है कि अगर एक दफा मुद्दई को देखे तो एक दफा मुद्दा ले को देखे, अगर दो दफा मुद्दई को देखे तो दो दफा मुद्दा ले को देखे,
अगर 10 दफा मुद्दा ही को देखे तो 10 दफा मुद्दा आले को देखे, देखने में बराबरी करे, कहीं ये ना हो कि समझो कि इसकी साइड ले रहा, अपने चेहरे का रुख भी बराबर फेरे दोनों के लिए। तो फरमाने लगे उस दिन मेरी नजर हारून की तरफ ज्यादा उठ रही थी बनिस्बत मुद्दई के, इस नजर पे पकड़ा जाऊं तो पता नहीं बाकी मैंने जिंदगी में कभी इंसाफ का दामन नहीं छोड़ा। तो हम तौबा करें और अल्लाह को राजी करने की आज के बाद नियत करें। अगर पाकिस्तान की कचहरी में अदल जिंदा हो गया तो अल्लाह की कसम दुनिया की सबसे बड़ी ताकत पाकिस्तान बनेगा, लेकिन अगर अदल जिंदा नहीं होता तो फिर मजबूत जिल्लतों का इंतजार किया। तो इसके लिए सारे भाइयों के से दोनों गुजारिश है कि हम तो नमाज को जिंदा करें, नमाज पर अदालतें बंद हो जाए, सबको लेके मस्जिद में आए और मजलूम हो तो सारे उसकी इमदाद करें, रिस्क की तंगी आए तो अल्लाह से मांगे नमाज पढ़ते वजू कर, ईमान की तकवीत के लिए अल्लाह की राह में तबलीग में निकल कर वक्त लगाए, इंशाल्लाह इससे फायदा होगा, तरक्की होगी। रबी जोर के बाद उधर अली चक्का रोड पर मैं राइट मिल हूँ शकी का मरहूम की, वहाँ जोर के बाद इंशाल्लाह बयान है, वहाँ 2 बजे बयान होगा, 1:30 बजे नमाज है, तो आप सारे भाई जिसको सोचते तो वो भी वहाँ तशरीफ लाए। और बाकी भाई आज से नियत करें कि हमने हर मजलूम को इंसाफ देना है और सिला अल्लाह से लेना है, तंगी आएगी अल्लाह से मांगेंगे, अल्लाह की नस्लों को पाल के दिखा दे, बकाना अबू हम सालेहा, माँ बाप नेक हो तो औलाद को भी अल्लाह पाल के दिखा देता है, कुरान की गवाही। एक आदमी से मेरी मुलाकात हुई लाहौर में, उसका बाप कोई करोड़ों रुपए छोड़ के मरा 60s में हराम, कहने लगा एक दिन जिंदगी में सुख का नहीं देखा एक दिन, और अब ख्याल आता है कि कभी हमारा बाप हराम ना छोड़ के मरता तो हम भी तो सुख का दिन देख लेते। इन कानों से मैंने खुद सुनी, आप अल्लाह पर तवक्कुल करें, अल्लाह बहुत बड़े खजानों का मालिक है, बड़ा हराम होगा, ठीक है ना, नियत कर देना सारे भाई। तो अदालत में नमाज का इंतजाम हो, बाजमात नमाज पढ़ाई है, सबसे बड़ा काजी खुद इमाम बने, बाकी सारे मुक्तदी बने, और सारी बाजमात जोर पड़ी जाए, सर्दी में तो शायद असर भी आ जाती होगी, नहीं आती तो जोर तो आ ही जाती है, जोर यहाँ बाजमात हो, अदालत बंद हो, वकील मस्जिद में, पुलिस मस्जिद में, काजी मस्जिद में, मुवक्कल मस्जिद में, सब कसर मस्जिद में है, और अल्लाह पाक की बारगाह में अपने सजदों को पेश करें। तो इंशाल्लाह अजीज इससे एक वक्त आएगा जब अदल जिंदा होगा तो ये मुल्क जिंदा हो जाएगा, वरना बिल्कुल ना उम्मीदी है, कोई किरण नहीं है, फौजी नहीं मुल्क बचाया करती, अदल होता है जो मुल्क बचाया करता है। तो उसके सारे भाई इरादे करें, अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक दे। मोर्रखा 9 जनवरी 2002 हजरत मौलाना तारिक जमील साहब बामुकाम हाफिजाबाद सेशन कोर्ट वकला से खिताब फरमा रहे थे। मौजू था रिस्क बढ़ जाएगा, तैयार करता इल्मी कैसेट घर, कैसेट मिलने का पता नोट फरमा ले, इल्मी कैसेट घर दुकान नंबर 5 फातिमा प्लाजा नज तबलीगी मरकज मदनी मस्जिद कंडल बी एरिया कराची, फोन नंबर 6370813 या इल्मी कैसेट घर अल्फुकान मार्केट बिलमुकाबिल जहांगीर पार्क मस्जिद साले दुकान नंबर 4B त्रेडी स्ट्रीट सदर कराची, फोन नंबर 7237087।